أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. مؤمنو کسی بات کے جواب میں اللہ اور اس کے رسول سے پہلے نہ بول اٹھا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو, بے شک اللہ سنتا ہے جانتا ہے. اے اہل ایمان, اپنی آوازیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے اونچی نہ کرو, اور جس طرح آپس میں ایک دوسرے سے زور سے بولتے ہو اسی طرح ان کے روبرو زور سے نہ بولا کرو, ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں اور تم کو خبر بھی نہ ہو. جو لوگ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے دبی آواز سے بولتے ہیں, اللہ نے ان کے دل کو تقویٰ کے لیے جانچ لیا ہے, ان کے لیے بخشش اور اجر عظیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. اگر ہمیں یہ بات پتہ لگ جائے کہ یہ فلاں چیز خریدنے کے بعد خریداروں کے درمیان قرعہ اندازی ہوگی اور جو کامیاب ہوگا اس کو انعام کے طور پر ایک کار دی جائے گی, ہر آدمی کوشش کرے گا کہ وہ چیز خریدے, اس لیے کہ بدلے میں کار مل رہی ہے. چیز تو استعمال ہو جائے گی لیکن کار انعام کے طور پر مل جائے گی, لہٰذا ہر آدمی کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس میں حصہ لیا جائے. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے بھی ایک انعام رکھا ہے کہ 73 فرقے ہیں اور ایک فرقے کو جنت ملنے والی ہے. کلہم فی النار, کوئی بھی جنت میں نہیں جائے گا, الا ملت واحدہ, صرف ایک جماعت جنت میں جائے گی, انعام کے طور پر اس کو جنت ملے گی. کیا ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس جماعت کو تلاش کریں کہ وہ جماعت کون سی ہے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس کی کوشش کیا کرتے تھے جب اللہ کے نبی یہ حدیث بتلا رہے ہیں
कि यहूदियों के 71 बने 70 जहन्नमी, ईसाइयों के 72 बने 71 जहन्नमी, मेरी उम्मत के 73 होंगे 72 जहन्नमी, एक जन्नती। सहाबा फौरन पूछते हैं, मन हुम या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल वो कौन हैं जो जन्नत में जाएंगे? मकसद ये था कि हम भी उसमें शामिल हो जाएं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने उसकी निशानी बतला दी, मा अना अलैहि व असहाबी, जिस पर आज मैं और मेरे सहाबा हैं वो जमात जन्नत को जाने वाली। दावा तो हर एक का है कि हम जन्नती हैं, हम ही वही नाजी जमात हैं, जमात हक्का हैं, लेकिन दलील किसी के पास नहीं। दलील सिर्फ और सिर्फ अहले हदीस के पास है। हमारी दावत क्या है? अल्लाह और उसके रसूल की। क्या अल्लाह के बारे में किसी को शक है इस मजमे में कि अल्लाह हक पर नहीं, अल्लाह खालिक और मालिक नहीं, अल्लाह सिरात मुस्तकीम पर नहीं? क्या किसी को शक है? मक्के के मुशरिकों को भी ये शक न था। जिस शख्सियत की हम दावत देते हैं उसके बारे में मक्के के मुशरिकों को भी ये शक न था कि अल्लाह खालिक नहीं, मालिक नहीं, राजिक नहीं, हवाओं को भेजने वाला, उससे पानी बरसाने वाला, मुर्दा जमीन को जिंदा करके अंगूरी उगाने वाला नहीं, कोई भी ये नहीं कहता था। बल्कि आजकल के मुसलमानों से उनका अकीदा बेहतर था। आजकल के मुसलमान जब मुश्किल में फंसते हैं तो जबान से क्या कहते हैं? ऐ मौला अली, ऐ मुश्किल कुशा, मेरी कश्ती पार लगा देना। और उस वक्त मुशरिक, मक्के के मुशरिक जब भंवर में फंसते थे, मौजें उनको घेर लेती थी, दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन कहा करते थे, ना लात काम आएगा ना मनात, ना हबल काम आएगा ना उज्जा। कहने को तो अबू सुफियान ने कहा था, लना उज्जा वला उज्जा लकुम, और अल्लाह के नबी ने हजरत उमर से कहा था, इनको जवाब दो, लना मौला वला मौला लकुम, लेकिन ये उज्जा भी मौजों में घिरे हुए इंसान, जब वो कश्ती उनकी मौजों में घिर जाती थी भूल जाया करते थे, कहा करते थे, अब उज्जा भी काम नहीं आएगा, अब लात भी काम नहीं आएगा, मनात भी काम नहीं आएगा, काम आने वाला सिर्फ एक अल्लाह। यानी वो शख्सियत, वो जात जिसकी बात मानने के लिए, जिसकी इताअत करने के लिए हम आपसे कहते हैं, वो ऐसी जात है कि जिस पर सबका इत्तेफाक है। क्या यहूदी अल्लाह को नहीं मानते? क्या ईसाई अल्लाह को नहीं मानते? क्या हिंदू अल्लाह ताला को नहीं मानते? जितने भी, चाहे वो मजाहिब बातिला हैं चाहे वो मजाहिब हक्का हैं, वो सब के सब अल्लाह की जात पर मुत्तफिक हैं कि अल्लाह ताला है खालिक और मालिक, राजिक है। फर्क सिर्फ इतना है कि मक्के के मुशरिक भी ये कहा करते थे, अल्लाह भी है वो भी मुश्किल कुशा है, ये हमारे दाता भी मुश्किल कुशा है। अबू जहल का क्या कहा करता था तवाफ करते हुए? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, अल्लाह मैं हाजिर हूं, मैं हाजिर हूं, तेरा कोई शरीक नहीं। अल्लाह के नबी जब सुनते तो फरमाते, कत कत बस करो, बस करो, यहीं पर रुक जाओ। लेकिन वो बदबख्त हमारे मुसलमानों की तरह कहता, अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, लेकिन ऐसे शरीक हैं जिनको तूने अता किया है, उनके पास अपना तो कुछ नहीं है, तूने उनको दे रखा है, तूने अपनी सिफतें बांट दी हैं, कोई दौले शाह औलाद दे रहा है, अली हजवेरी दाता बना हुआ है, कोई बेटा देता है, कोई रिस्क में फरागी देता है, इस तरीके से मुख्तलिफ हम लोगों ने भी बना रखे हैं, उन लोगों ने भी बनाए थे, लेकिन अल्लाह के बारे में उनमें कोई इख्तलाफ नहीं था कि अल्लाह खालिक और मालिक नहीं है।
ऐसी ही दूसरी शख्सियत जिनकी तरफ हम दावत देते हैं वो कौन हैं? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस मजमे में या मजमे से बाहर कोई शख्स ऐसा है जो ये कहे कि हम अल्लाह के नबी को नहीं मानते, हम मिर्जाइयों को काफिर कहते हैं? क्यों? क्या मिर्जाई अल्लाह के नबी को नहीं मानते, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को नहीं मानते? मिर्जाई छोटा हो या बड़ा, आलिम हो या जाहिल, उनमें से किसी का यह अकीदा नहीं कि मैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को नहीं मानता। हम उन्हें काफिर किस लिए कहते हैं? इसलिए वो कहते हैं ठीक है ये अल्लाह के नबी हैं, आखिरी नबी हैं, लेकिन हमारा नबी आया है, जिल्ली आया है, इनके मातहत आया है, इनकी शरीयत को लेकर फैलाने के लिए आया है, नई शरीयत नहीं लेकर आया। जितने भी फिरक हैं सब के सब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर मुत्तफिक हैं। अच्छा, जैसे हम दो हस्तियां पेश करते हैं, अल्लाह और उसका नबी, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं किसी का भी। क्या कुरान में इख्तिलाफ है? कोई कहता है मैं कुरान को नहीं मानता? एक फिरका है जो ये कहता है कि 40 पारे थे, 10 अबू बकर की बकरी खा गई, लेकिन वो 30 को तो मानते हैं ना, 10 और इजाफा करके कहते हैं कि 40 बनाकर दो। इसका मतलब है ये 40 को मानते हैं, 30 40 के अंदर शामिल है। तमाम मुसलमानों का, फिरके बातला का भी इस बात पर इत्तेफाक है। जालिकल किताब ला रैब फीह, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। हदीस के बारे में भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की जबान से निकली हुई बात हक है, सच है। क्या कोई मुसलमान इसका इनकारी है? यह अलहदा मसला है कि वो हदीस को छोड़कर अपने इमाम की बात को तरजीह देता है, लेकिन कोई ये कहने की जुर्रत नहीं करता कि मैं अल्लाह के नबी की हदीस को नहीं मानता, ये झूठी है। मक्के के मुशरिक भी अल्लाह के नबी की बात को सच्चा जानते थे। क्या कहते थे अल्लाह के नबी को? सादिक है, अमीन है। कौन कह रहा है? जानी दुश्मन भी कह रहा है कि इसकी बात सच्ची है। वमन अस्तको मिन अल्लाह कीला, अल्लाह की बात भी सच्ची है, इसकी बात भी सच्ची है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, इसकी बात वो बात होती है जब आसमान से जिब्रील लेकर आता है, तब ये अपनी जबान खोलता है, लब कुशाई करता है, इसलिए इसकी बात में कोई शक नहीं। ना अल्लाह में शक, ना अल्लाह के नबी में शक, ना कुरान में शक, ना हदीस में शक। इसका माना यह हुआ कि यह मसलक, यह जमात शक से पाक है। अब आइए उसके मुकाबले में दूसरे मसालिक और दूसरे फिरक को देखते हैं। हनफी किसकी दावत देते हैं? अगर तो कोई कहे वो अल्लाह और उसके रसूल की दावत देते हैं, तो फिर हमारा उनसे इख्तिलाफ क्या? और अगर यह कहा जाए जो बात सच्ची है कि ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की दावत देते हैं। अच्छा, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इनके बारे में कुरान मजीद में कहीं आया है कि अल्लाह ताला ने इनको इमाम मुकर्रर किया है? हमारे हादी, हमारे मुर्शिद, हमारे रहनुमा के बारे में तो आया है, इन कुन तुम तो हिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह, अगर अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो मुझ मोहम्मद की पैरवी करो, इत्तेबा करो, अल्लाह तुमसे खुद ब खुद मोहब्बत करने लग जाएगा। वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। क्या ऐसी ही कोई आयत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में है? कोई अगर बता दे 1000 रियाल इनाम देता हूं कि अल्लाह ताला ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में यह इरशाद फरमाया हो कि मेरे नबी के चले जाने के बाद
تم نے جس کو امام اعظم قرار دینا ہے وہ نعمان ابن ثابت ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ. کوئی آیت نہیں ہمارے نبی کے بارے میں جس کی ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں, اس کے بارے میں تو آیت موجود ہے, اطیع اللہ و اطیع الرسول, میری اطاعت کرو میرے رسول کی اطاعت کرو. ہمارے مرشد کے بارے میں, ہمارے آقا ہمارے امام, اس کے بارے میں تو آیت موجود ہے, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اے نبی, کوئی شخص مومن بن ہی نہیں سکتا جب تک کہ تجھ کو اپنا حکم تسلیم نہیں کر لیتا اور تیرے فیصلے کو بغیر چون چرا کے مان نہیں لیتا, اس وقت تک کوئی مومن نہیں بن سکتا. ہمارے امام, اس کے بارے میں تو قرآن کی یہ آیت موجود ہے, ما کان للمؤمن, کسی مومن کے لیے یہ جائز نہیں, نہ مومن مرد کے لیے نہ مومنہ کے لیے, عورت کے لیے. کیا؟ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيار, کہ جب اللہ اور اس کا رسول فیصلہ کر دے اس کے بارے میں کہے مجھ کو اختیار ملنا چاہیے. وہ جلیبیب کا واقعہ آپ نے سنا ہی ہوگا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابی کے گھر نکاح کا پیغام بھیجا, بڑے خوش ہوئے, کہنے لگے اللہ کے نبی نے نکاح کا پیغام بھیجا ہے, یہ ہماری خوش قسمتی ہے, ہم کتنے سعادت مند ہیں, اللہ کے نبی نکاح کا پیغام ہمارے گھر بھیج رہے ہیں. بیٹی کا باپ خوشی خوشی اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا اللہ کے نبی, یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ نے ہمارے گھر نکاح کا پیغام بھیجا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے نکاح کا پیغام تو بھیجا ہے لیکن میں نے اپنے لیے نہیں, جلیبیب کے لیے بھیجا. ایک دن اللہ کے نبی جلیبیب سے پوچھتے ہیں, جلیبیب نکاح کیوں نہیں کر لیتے؟ عرض کرنے لگے اللہ کے نبی, نہ مال ہے نہ جمال ہے, مجھ کو کون بیٹی دے گا؟ کہا جلیبیب میں تیرا نکاح کرواتا ہوں. آپ فرمانے لگے میں نے اپنے لیے نہیں, جلیبیب کے لیے نکاح کا پیغام بھیجا. وہ خوشی کافور ہو گئی, وہ سعادت مندی ہاتھ سے نکلتی ہوئی نظر آئی. عرض کرنے لگے اللہ کے نبی, پھر میں لڑکی کی والدہ سے مشورہ کر لوں. آپ کا ہوتا تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا, یہ تو جلیبیب ہے, جلیبیب کے پاس نہ مال ہے نہ جمال ہے, اس کے بارے میں آپ نے اگر پیغام بھیجا ہے تو میں فیصلہ نہیں کر سکتا, میں اپنی بیوی سے مشورہ کروں گا. گھر گئے, کہنے لگے اپنی بیوی سے کہ پیغام نکاح اللہ کے نبی نے جو بھیجا تھا اپنے لیے نہیں, جلیبیب کے لیے بھیجا تھا. کہنے لگی جلیبیب اس کو اپنی بیٹی دیں یہ ناممکن ہے, ہم نہیں دے سکتے. وہ لڑکی جس کی طرف پیغام آیا تھا وہ سن رہی تھی کہ باپ اور ماں کیا گفتگو کر رہے ہیں, باہر آئی, ماں نے جواب دے دیا, باپ بھی مجبور ہو گیا کہ اس نکاح کے پیغام کو رد کر دیا جائے جو جلیبیب کے لیے آیا ہے. باہر آ کر کہنے لگی تم جلیبیب کو نہ دیکھو, تم دیکھو کہ پیغام بھیجنے والا کون ہے, اس لیے اس کو انکاری کرنا, اس کی بات نہ ماننا, اس کے پیغام کو رد کر دینا یہ ممکن نہیں. اپنے ماں باپ سے کہنے لگی میں حاضر ہوں جلیبیب کے لیے. قرآن کی آیت اسی بارے میں اتری کہ جب اللہ کے نبی فیصلہ کر دیں مومن مرد اور عورت کے لیے جائز نہیں, پھر وہ اپنا اختیار استعمال کرے. کیا ایسی ہی آیت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اتری ہے؟ آپ ان کو امام اعظم بنا کر اللہ کے نبی کی اتباع چھوڑتے ہو, کیا یہ امام اعظم تھے
چلے نبی کے بعد اگر کسی کو بنانا تھا تو کیا یہی امام اعظم تھے؟ ابوبکر صدیق امام اعظم نہ تھے؟ کون تھے صدیق اکبر اور ان کی امامت کے بارے میں کس نے حکم دیا تھا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن ایک قبیلے کے درمیان جھگڑا تھا، فیصلہ کرنے کے لیے تشریف لے گئے، وہیں پر لیٹ ہو گئے، نماز کا وقت داخل ہو گیا، بلال آئے اور آ کر کہنے لگے ابو بکر صدیق سے، ابو بکر آزان کہوں تم جماعت کروا دو گے؟ کہنے لگے اگر تم چاہتے ہو تو کروا دوں گا. آزان کہی، تکبیر کہی، ابو بکر مصلی پر چڑھ گئے. اور جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھتے یا پڑھاتے تھے پھر کسی طرف نہیں دیکھتے تھے. یہ ہم ہیں کہ نماز ہاتھ بعد میں باندھتے ہیں، وسوسے پہلے آنے لگ جاتے ہیں، حساب و کتاب کرتے ہیں. لوگوں نے ہاتھ پر ہاتھ مارنے شروع کر دیے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلے تو پرواہ نہ کی، لیکن جب کثرت سے لوگوں نے ہاتھ پر ہاتھ مارے پلٹ کر دیکھا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو بکر صدیق کے پیچھے کھڑے، آپ صفوں کو چیرتے ہوئے پہلی صف میں پہنچے امام کے پیچھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر ابو بکر نے پچھلی صف میں آنے کے لیے قدم بڑھائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو بکر صدیق کو اشارہ کیا، مصلی پر رہو اور نماز پڑھاتے رہو. یہ امام کون مقرر کر رہا ہے؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. یہ امام اپنی زندگی میں وہ مقرر کر رہا ہے جس کی زبان سے حق نکلتا ہے، جو خود اپنے بارے میں کہتا ہے اے عبداللہ لکھ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، میری زبان سے جو بات نکلے گی حق نکلے گی. کون مقرر کر رہا ہے؟ محمد الرسول اللہ. یہ جھوٹ ہے کہ علی کی خلافت چھین لی گئی. کس نے چھینی؟ ابو بکر نے چھینی، عمر نے چھینی، عثمان نے چھینی. حق علی کا بنتا ہے، علی ولی اللہ وصی رسول اللہ خلیفتہ بلا فصل. آزان میں ان کلمات کا اظہار کر کے ابو بکر صدیق کی خلافت کا انکار کیا جاتا ہے، عمر کی خلافت کا انکار کیا جاتا ہے، عثمان کی خلافت کا انکار کیا جاتا ہے. کہتے ہیں یہی وصی ہیں، یہی خلیفہ اول ہیں. اور خلیفہ اول کو مقرر کون کر رہا ہے؟ محمد الرسول اللہ، جن کا کلمہ اگر تم بھی نہ پڑھو تو دار اسلام سے خارج. ہم نہیں پڑھتے ابو حنیفہ کا کلمہ، کوئی ہمیں کہہ سکتا ہے کہ تم دار اسلام سے خارج ہو؟ چار مسلک بنائے ہیں نا، ظالم دیکھیے کتنا ظلم کرتے ہیں. کہتے ہیں چار مسلک چاروں پر حق. کس کا؟ امام ابو حنیفہ کا، امام شافعی کا، امام مالک کا، احمد ابن حنبل کا. چار مسالک ہیں، چاروں پر حق. محمد الرسول اللہ کا مسلک کہاں گیا؟ صفائے ہستی سے مٹا دیا. وہ شروع سے تھا، اس وقت سے تھا جب جبریل اقرا بسم ربک الذی خلق لے کر اترا تھا. یہ اس مسلک کی بنیاد تھی، یہ پہلی آیت تھی، اور اس کا اختتام احکام کے لحاظ سے اس آیت نے کر دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ دین محمدی تھا جو حنفیت سے پہلے تھا، شافیت سے پہلے تھا، مالکیت سے پہلے تھا، حنبلیت سے پہلے تھا، جس پر چلنے کی وجہ سے آسمان سے اللہ کے نبی کو یہ پیغام ملا، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، سعید فی الجنہ، سعد فی الجنہ، عبد الرحمن ابن عوف اور ابو عبیدہ بن جراح کے بارے میں ارشاد ہوا یہ بھی جنتی. وہ مسلک تھا یا نہیں جو نبی کے زمانے، اچھا نبی کے زمانے میں صحابہ حنفی تھے، نقشبندی تھے،
कादरी और चिश्ती थे, बोलिए ना, सोहरवर्दी थे, रिजवी थे, नहीं, कौन थे? मोहम्मदी अलैहि सलात वस्सलाम, हजरत माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से सवाल करते हैं, अलवी हो या उस्मानी हो, अलवी एक निस्बत थी हजरत अली की तरफ कि जो हजरत अली से मोहब्बत करने वाले हैं वो हजरत अली की तरफ मंसूब होकर अलवी कहलवाते और जो हजरत उस्मान से मोहब्बत करने वाले हैं वो उस्मानी कहलवाते। इलेक्शन हुआ था, हजरत अली और हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हुमा के दरमियान बाज लोगों ने जो हजरत अली से मोहब्बत करते थे हजरत अली को वोट दिए और अक्सरियत ने हजरत उस्मान को वोट दिए, क्योंकि ये अक्सरियत हजरत उस्मान से मोहब्बत करती थी और समझती थी कि खलीफा बरहक हजरत उमर के बाद जिनको खिलाफत मिलनी चाहिए वो यही हैं हजरत उस्मान। इसी निस्बत से बाज अलवी बन गए, बाज उस्मानी बन गए। हजरत माविया पूछते हैं अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से, नबी के चचा के बेटे से, अलवी हो या उस्मानी? फरमाने लगे माविया, ना मैं अलवी हूं ना मैं उस्मानी हूं, मैं क्या हूं? मैं मोहम्मदी हूं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाला। ये मसलक मौजूद था या नहीं? बोलिए, ये मसलक मौजूद था या नहीं? जिस मसलक पर चलने वाले ने हजरत उमर के फतवे को रद्द कर दिया था। क्या कहा? अबू का यमना व अंता ततमत्ता, तेरा बाप तो हज्जे तमत्तों से मना करता था और तुम हज्जे तमत्तों करते हो। क्या कहा था अब्दुल्ला इब्ने उमर ने? बुखारी की रवायत है, अमरो अभी युत्तबो अमरो रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताओ मेरे बाप की बात चलेगी या मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की चलेगी। इसका माना यह है कि सहाबा के जमाने में यह मसलक मौजूद था, ताबईन के जमाने में यह मसलक मौजूद था। जब हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास एक मसला बयान करते हैं, जवाब में कहने वाला कहता है अबू बकर ने यूं फरमाया, उमर ने यूं फरमाया, तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं मुझे डर है कि कहीं ये कहने पर कि मैं नबी की हदीस पेश करता हूं और तुम अबू बकर और उमर का कौल पेश करते हो, मुझे डर है कि ये कहने की वजह से तुम पर आसमान से पत्थरों की बारिश नाजिल ना हो। सहाबा ताबईन के जमाने में यह मसलक मौजूद था जिसका नाम मोहम्मदी मसलक था। मिटा दिया ना, कहा चार हैं, चारों बरहक, पांचवा कहां गया? मोहम्मदी मसलक। कहा नहीं, हरम में चार मुसल्ले बिछाए गए थे ना, क्या ये हनफियों का, शाफियों का, मालकियों का, हम्बलियों का, चार मुसल्ले बिछाए गए, पांचवा कहां गया? कहा नहीं, इसको मिटा दो सफाए हस्ती से, तुम इसको मिटाना चाहते हो। और रब फरमाता है वरफअना लका ज़िक्रक, हम तेरे जिक्र को बुलंद करते रहेंगे, जहां अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह आएगा वहां अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी आएगा। दुनिया मिटाना चाहे ये मसलक मिट नहीं सकता। अल्लाह के नबी फरमाते हैं ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती, मेरी उम्मत में से एक ग्रोह हमेशा हक पर रहेगा, नबी के जमाने में भी, सहाबा और ताबेईन के जमाने में भी, तबाए ताबेईन के जमाने में भी, आइम्माए दीन मुफस्सरीन मुहद्दिसीन के जमाने में भी एक ग्रोह हमेशा हक पर रहेगा। यह हदीस है जिस पर मुहद्दिसीन फरमाते हैं, इमाम बुखारी फरमाते हैं, यजीद इब्ने हारून फरमाते हैं, अली इब्ने मदीनी फरमाते हैं, दीगर मुहद्दिसीन, जिसके अकवाल को खतीब बगदादी ने फजाइल अहले हदीस के नाम पर जमा किया है। क्या फरमाते हैं? कि इससे मुराद, बल्कि अहमद इब्ने हंबल ने फरमाया अगर इससे मुराद अहले हदीस नहीं तो मुझे कोई इल्म नहीं कि उससे कौन मुराद है। यह मसलक उस वक्त भी मौजूद था जब कुरान उतरा और उस वक्त भी मौजूद रहेगा जब ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे, जब कयामत आएगी उस वक्त भी यह मसलक इसी तरह जिंदा रहेगा। और आप जैसे इस मसलक को जिंदा कर रहे हैं उस जमाने में भी लोग इस मसलक को जिंदा करते रहे। हमारे मसलक की सच्चाई कुरान के पारों में बिखरी पड़ी है,
کیا فرماتا ہے اللہ تعالی؟ وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، میں انبیاء کی جماعت کو بھیجتا ہی اسی لیے ہوں کہ اس کی اتباع کی جائے۔ یہی آیت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بھی آئی ہے نا، کہ ہم نے چار امام بنائے ہیں اور چاروں کے بارے میں ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ جو جو ان کی اتباع کرے گا وہ جنت میں جائے گا۔ جس نے ہمارے امام کی، ہمارے مسلک کی اتباع کی، اس کے بارے میں آپ نے سن لیا کہ وہ جنتی ہیں۔ کن کے بارے میں فرمایا؟ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ کس کے بارے میں فرمایا؟ صحابہ کے بارے میں، جنہوں نے اللہ کے نبی کی اتباع کی، نبی کی زبان سے یہ بات سنی، من اعطانی دخل الجنہ، جو میرے پیچھے چلا وہ جنت میں پہنچا، ومن عصانی فقد ابا، اور جس نے میری نافرمانی کی، میرے راستے کو چھوڑ دیا، وہ جہنم میں پہنچا۔ کوئی شک ہے اس کے بارے میں کہ صحابہ جنتی نہیں؟ کیا خیال ہے آپ کا، صحابہ جنتی ہے کہ نہیں؟ کس وجہ سے؟ اس حدیث کی مستاق بن کر کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں من اتانی کالے رنگ کا آئے وہ بھی میری اتباع کرے، گورے رنگ کا آئے، بلال حبشی آئے تب بھی، صہیب رومی آئے تب بھی، کوئی قریشی آئے تب بھی، کوئی یہودی عیسائی آئے تب بھی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں من اتانی دخل الجنہ، جس نے بھی میری اتباع کی وہ جنت میں پہنچا۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ یہودی تھے، اللہ کے نبی کے پاس تشریف لائے، آ کر عرض کرنے لگے اللہ کے نبی میرے بارے میں پوچھ لیجئے کہ میں ہوں کون، تاکہ آپ کی نظر میں میرا مقام اور مرتبہ جو ہے وہ برقرار رہے۔ آپ نے یہودیوں کو بلایا، یہودیوں سے پوچھا سلام کا بیٹا عبداللہ ہے، اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ کہنے لگے شریف ابن شریف ابن شریف، ہمارے سردار کا بیٹا ہے، شریف آدمی ہے، نیک آدمی ہے، اس کے بارے میں کیا پوچھتے ہو؟ کہا اگر وہ مسلمان ہو جائے۔ کہنے لگے اللہ اس کو بچائے۔ آپ نے پوچھا اگر وہ مسلمان ہو جائے؟ پھر کہنے لگے اللہ اس کو محفوظ رکھے۔ جب تیسری مرتبہ اللہ کے نبی نے یہودیوں سے پوچھا اگر وہ مسلمان ہو جائے، یعنی پھر تم مسلمان ہو جاؤ گے کہ نہیں، جواب میں کہنے لگے اللہ اس کو محفوظ رکھے۔ اتنے میں عبداللہ بن سلام دروازے کی اوٹ سے باہر نکل کر کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ وہ زمانے جو رتب اللسان تھیں، اس کی شان میں، عبداللہ بن سلام کی شان میں کیا کہنے لگی؟ پلٹ گئے، فوراً کہتے ہیں شریر ابن و شریر ابن شریر، اس کا باپ بھی تھالی کا بینگن تھا، شریر لوگ ہیں اور یہ بھی شریر لوگ۔ عبداللہ بن سلام عرض کرتے ہیں اللہ کے نبی اسی وجہ سے میں ڈرتا تھا کہ اگر میں چھپ کر اسلام قبول کر لیتا اور آپ میرے بارے میں ان کی رائے دریافت نہ کرتے، ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں کوئی بات آ جاتی کہ عبداللہ بن سلام کی تو کوئی حیثیت نہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ میری عدم موجودگی میں جب تک میرے اسلام کی خبر ان کو نہ تھی، انہوں نے بتلایا کہ وہ تو سردار کا بیٹا ہے، ہمارا سردار ہے۔ اب جب میں نے اسلام قبول کر لیا، میرے بارے میں پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ یہ تھالی کا بیگن ہے۔ دل دکھانا عبداللہ بن سلام کا اس وجہ سے۔ آپ نے کیا فرمایا عبداللہ بن سلام کو؟ اے عبداللہ، اللہ تعالی نے تیرے لیے دو جنتیں مقرر کر دی، ایک جنت یہودیت پر عمل کرنے کی وجہ سے اور ایک جنت محمدیت پر عمل کرنے کی وجہ سے، ان کے تان و تشنیع سے نہ گھبرا، اللہ تعالی نے تجھ کو ایک جنت نہیں دی، دو جنتیں دے دی۔ یہ کون تھا؟ یہودی عالم۔ ثابت کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا تھا نا جس نے میری اتباع کی
जिसने मेरी इताअत की वो जन्नत में पहुंचा। यहूदी आलिम अल्लाह की नबी की इत्तिबा की वजह से जन्नत में पहुंचा। यही हदीस इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में भी है ना कहीं पर, जिसने इमाम अबू हनीफा की इत्तिबा की वो जन्नत में पहुंचा, है कि नहीं? नहीं है? मैं सुनाता हूं, है। अल्लाह के नबी की हदीस नहीं, मौलवियों ने बनाई, मनगढ़ंत है, मैनमेड। किसी ने कहा ना, क्योंकि हमारे बर्रे सगीर में सैयद की बड़ी ऊंची शान है, तो एक आदमी ने दावा कर दिया कि मैं भी सैयद हूं और मुझे सैयद घराने से रिश्ता चाहिए। काजी ने उसको तलब कर लिया, कहा गवाह लेकर आओ। अब गवाह कहां से लेकर आए, वो तो शजरा नसब है, पढ़कर सुनाओ किसके बेटे हो, कहां ये सिलसिला मिलता है जाकर, हसन से या हुसैन से या जैद से, हजरत अली से, हाशमी हो फातमी हो। कहा गवाह लेकर आओ। कहा ले आता हूं गवाह। गवाह आ गया, पूछा ये सैयद है? कहा हां सैयद है। तुझे कैसे पता लगा ये सैयद है? कहा मेरे सामने बना था। इससे बड़ी दलील और क्या हो सकती है, मेरे आंखों के सामने बना है। जब मेरी आंखों ने अपने सामने बनते हुए इसको सैयद देखा तो मैं गवाही देता हूं कि ये सैयद है। ये हदीस अल्लाह के नबी ने नहीं बनाई, मौलवियों ने बनाई, इसलिए ये हदीस है। और हवाला इसका क्या है, रद्दुल मुख्तार में, दुर्र मुख्तार की शरह। कहा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, झूठा किस्सा है, हम तो ये बोहतान नहीं मानते इमाम साहब पर, लेकिन ये मौलवी मानते हैं। कहते हैं इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हरम में इबादत कर रहे थे। कैसे कर रहे थे? कहा एक टांग पर खड़े होकर कर रहे थे। जैसे एक वाक्य आता है, बादशाह ने बावर्ची को, अपने बावर्ची को हुक्म दिया, कहा मुर्गा पकाओ, और मुर्गा भी देसी, ये ब्लैरर नहीं जो आप सबको खिला देते हैं, देसी का तो वजूद ही मिट गया। उसने पकाया, मजेदार था, एक टांग खा गया। बादशाह खाना खाने लगा तो पूछा दूसरी टांग कहां है। अल्लाह के नबी ने भी एक दफा हजरत जाबिर से गालबन सवाल किया था, आपको जीरा बड़ी पसंद थी, शौक से खाया करते थे, खाना तैयार हुआ, फरमाने लगे जीरा लेकर आओ, बाजू लेकर आओ बकरी का, निकाल कर दिया। कहा बाजू लेकर आओ, और दूसरा भी निकाल दिया। कहा बाजू लेकर आओ, और हजरत जाबिर कहते हैं या गालबन कोई और सहाबी थे, अर्ज करने लगे अल्लाह के नबी बकरी की दो ही बाजू हुआ करते हैं। फरमाया जाबिर मेरे कहने पर तू हंडिया से निकालता रहता, जब तक मैं मांगता रहता हंडिया बाजू निकालती रहती। ये हमारे इमाम की शान है, तुम्हारे की नहीं। कहा बादशाह सलामत, मुर्गे की एक ही टांग हुआ करती है, अब क्या करता, मजबूर होकर मान गया। एक दिन बादशाह के साथ बाहर जा रहा था तो एक मुर्गा सर्दी की वजह से एक टांग को ऊपर उठाकर खड़ा था। कहा देखिए बादशाह सलामत, ये देखिए मुर्गे की एक ही टांग है, दो नहीं। उसका मुखालिफ भी साथ था, उसने करीब जाकर कहा, मुर्गे ने दूसरी टांग भी जमीन पर रख दी। कहा देखिए झूठ बोलता है, एक टांग नहीं दो होती हैं। कहने लगा बादशाह सलामत झूठ नहीं बोलता, आप भी अगर खाना खाते हुए शी कर देते दूसरी भी आ जाती। अब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ने दो टांगे दी, ये एक टांग पर खड़े होकर क्यों इबादत कर रहे हैं, दूसरी को क्या हुआ था? कहा आधा कुरान एक टांग पर खड़े होकर पढ़ दिया, जब आधा खत्म हुआ उठाई हुई टांग नीचे रख दी और जो नीचे रखी थी उसको ऊपर उठा लिया, फिर दूसरी टांग पर आधा कुरान मुकम्मल कर लिया, कुरान पूरा हो गया। आसमान से निदा आई, ए अबू हनीफा तूने इबादत का हक अदा कर दिया। अल्लाह के नबी के लिए ये आवाज नहीं आई कि तूने इबादत का हक अदा कर दिया,
जिनके पांव पर वनम आ जाती थी इबादत करते हुए, उनके बारे में यह हुक्म नहीं नाजिल हुआ कि तूने इबादत का हक अदा कर दिया, बल्कि उनके बारे में हुक्म हुआ वाबुद रब्बा का हत्ता यातिये कल यकीन, जब तक मौत नहीं आ जाती ऐ अल्लाह के नबी इबादत करते रहिए। फसब्बेह बिहम्दे रब्बे का वस्तगफिर, अब आपके जाने का वक्त आ गया है, अब अपने रब के इस्तगफार कीजिए, तस्बीह बयान कीजिए, जिंदगी के आखिरी लम्हे तक अल्लाह के नबी इबादत करते रहे। और ये इमाम अबू हनीफा हैं, इमाम आजम, के उनके लिए उनकी जिंदगी के दौरान ही हुक्म आ गया तूने इबादत का हक अदा कर दिया, तो अब क्या मिलेगा तुझको? कहा मैंने तुझको भी बख्शा और तेरे सारे मानने वाले मुकल्लदीन को बख्शकर जन्नत में भेज दिया। ये हदीस घड़कर रद्दुल मुहतार में बयान कर दी। किस पर इल्जाम लगाया? अल्लाह के नबी पर नहीं, अल्लाह ताला पर, कि अल्लाह ताला ने इमाम अबू हनीफा के मुकल्लदीन को भी बख्शा, उनको भी बख्शा। ये एक ही हस्ती थी जिसके बारे में अल्लाह ताला ने यह बात बतला दी थी कि मैंने तेरे गुनाहों को, उनके सादिर होने से पहले तेरी लग्जिशों को, तेरी कोताहियों को, वो सादिर पहले नहीं हुए बाद में होंगे, मैंने तेरे गुनाह को बख्श दिया। इसीलिए हजरत आयशा कहा करती थी अल्लाह के नबी आपके तो अगले पिछले सारे गुनाह अल्लाह ने माफ कर दिए, फिर क्यों इतनी इबादत करते हो, क्यों जोर लगाते हो? ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे जिनके बारे में अल्लाह के नबी अलैहि सलातो वस्सलाम अहदीस और कुरान भरे पड़े हैं कि जिसने भी इसकी इत्तेबा की, चाहे वो यहूदी हुआ, वो जन्नत में पहुंचा। एक हदीस बयान करके अपनी बात को खत्म करना चाहता हूं क्योंकि वक्त ढाई बज चुके हैं। अल्लाह के नबी अलैहि सलातो वस्सलाम को खबर हुई एक यहूदी गुलाम जो आपकी खिदमत किया करता था वो मरने के करीब है, आप उस यहूदी के घर भी पहुंचे जो जानी दुश्मन थे आपके, उसी दस्ती का गोश्त जो आपको ज्यादा पसंद था यहूदी औरत ने उसी दस्ती में और ज्यादा जहर मिला दिया था। आपने पूछा क्यों, ये काम तूने क्यों किया? कहा इसलिए किया तुझसे हमारी जान छूट जाए। उस दुश्मन के घर भी पहुंचे कि जिनमें से उनके सरदार का एक कौल मौजूद है, हुई बिन अख्तब, भाई ने पूछा गए थे? कहा कहां गया था। अल्लाह के नबी मदीने तशरीफ लाए, ये मुलाकात के लिए जा रहे हैं कि देखें हमारी किताब में जिसकी निशानियां मौजूद हैं क्या ये वाकई वही है, ये देखने के लिए गए। वापस शाम को आए लेकिन थके हारे, जैसे कोई आदमी अपनी किस्मत हार देता है ऐसे ही घर तशरीफ लाए ये सरदार। भाई ने पूछा गए थे? कहा हां गया था। कहा मुलाकात हुई? हुई। उसे देखा? देखा। फिर कौन है ये, क्या ये वही है जिसकी निशानियां हमारी किताब में मौजूद हैं? कहने लगे हां ये वही है। कहा वही है? अच्छी तरह देख लिया है? कहा हां देखा है, वही है, आखिरी नबी है जिसकी निशानियां हमारी किताब में मौजूद है। कहा फिर प्रोग्राम क्या है, इरादे क्या हैं, अब क्या करना चाहते हो, क्या फैसला करना है, उसकी जमात में शामिल होना है या अब भी अलहदा रहना है? वो सच्चा नबी है, आखिरी नबी है, उसकी निशानियां हमारी किताब में मौजूद हैं, अब क्या फैसला है आपका, शामिल होंगे, उस पर ईमान लाएंगे, कलमा पढ़ेंगे या अलहदा रहेंगे? जवाब में ये सरदार कहता है जब तक जिंदा रहूंगा इसकी मुखालफत करता रहूंगा। ऐसे जानी दुश्मन उसके घर भी पहुंचे, नौजवान बिस्तर पर पड़ा है, बुखारी की रवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं असलिम, मुसलमान हो जाओ। उसके अंदर इतनी ताकत नहीं थी कि बोलकर अपने बाप से इजाजत मांगे,
आंखें उठाई अपने बाप की तरफ और आंखों में इल्तिजा थी, एक सवाल था जिसका जवाब चाहता था यह नौजवान। बाप भी जज्बात में था, जानता था अल्लाह का सच्चा नबी है, यारिफूनहू कमा यारिफून अबनाअहुम, जानता था कि अल्लाह का सच्चा नबी है, आखिरी नबी है। जज्बात में आकर कहने लगा, ते अबुल कासिम, अबुल कासिम की बात मान लो, यहूदी भी हमारे इमाम की इत्तेबा का दरस दे रहा है बेटे को, अते अबुल कासिम, ये नहीं कहा अबू हनीफा की मानो, हम भी तो आपको यही कहते हैं ना कि अबुल कासिम की मानो, इसके अलावा किसी की भी ना मानो, इसकी मानोगे तो जन्नत मिलेगी, अगर इसकी ना मानोगे सारी दुनिया की भी मान लोगे तब भी जन्नत नहीं मिल सकती। बेटे को इजाजत मिली, जबान उसकी हरकत में आई, कहने लगा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वा अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, जबान से ये कलेमात अदा करता रहा और उसकी रूह परवास कर गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम उसके सरहाने से उठे और क्या कहने लगे, ऐ मेरे सहाबा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अखरजहू बी मिनन्नार अनकज़हू बी मिनन्नार, ऐ मेरे सहाबा अल्लाह का शुक्र है मेरी वजह से एक और जान जहन्नम की आग से आजाद हो गई। किसकी इत्तेबा में जहन्नम की आजादी मिली? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की। क्या ख्याल है, करोगे इत्तेबा? हाथ बुलंद करके कहो जो इत्तेबा करेगा, अल्लाह कबूल फरमाए। और ये सुन लो, अगर इत्तेबा ना करोगे तो एक दूसरा ठिकाना भी है, जिस तरह इस नौजवान के सिरहाने अल्लाह के नबी खड़े हुए वहां बैठे, ऐसे ही दरवाजे में अल्लाह के नबी चौखट पर खड़े हैं, पूरा कमरा सरदारों से भरा हुआ है। आप वहीं से आवाज लगाते हैं, या अम्मे कुल्ला इलाहा इल्लल्लाह, चचा अंदर आने की लोगों ने इजाजत नहीं दी, जगह नहीं मिली, आने नहीं देते, अब तुम जबान से कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह। मक्के के मुशरिक अबू जहल उतबा शैबा सारे बड़े बड़े सरदार कहने लगे, अतरगबो मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, बाप दादा का दीन छोड़ दोगे, मक्खियां मारने लग जाओगे, तुम भी आमीन कहने लग जाओगे, अब बाप दादा का दीन नहीं छोड़ना, देखा देखना हमारी नाक ना कटवा देना। वो मुसलसल उस पर असर डालते रहे। अल्लाह के नबी को मौका मिल गया, अल्लाह के नबी उसकी चारपाई तक पहुंच गए और उसके सिरहाने बैठ गए और फरमाने लगे, या अम्मे कुल्ला इलाहा इल्लल्लाह, कलमा पढ़ना सबके सामने, इकरारुम बिल लिसान तस्दीकुम बिल कल्ब वामलुम बिल जवारे, इकरार करना सरे आम कि मैं अल्लाह की वहदानियत को मानता हूं, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की रिसालत को मानता हूं। लेकिन अल्लाह के नबी ने रियायत दी अपने चचा को, क्या कहने लगे, या अम्मे कुल्ला इलाहा इल्लल्लाह फी उज़ुनी, चचा तेरी नाक कटती है ना कि अबू जहल सुनेगा कि नौजवान के दीन पर मरा है, बाप दादा का दीन छोड़ा है, तेरी बिरादरी ताने देगी ना, चचा बुलंद आवाज से ना कह, तेरी मर्जी, कुल्ला इलाहा इल्लल्लाह फी उज़ुनी, ला इलाहा इल्लल्लाह कह ले मेरे कान में, चुपके से कह दे, जो तू चुपके से कहेगा ना मैं अपने रब के सामने जाकर गवाही दूंगा, मेरे चचा ने भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहा था, तुझे जन्नत लेकर दूंगा, रब से झगड़ा करूंगा कि जन्नत की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह है और मेरे चचा ने भी, जब बिलाल जन्नत में गया, हमजा जन्नत में गया, अबू बकर जन्नत में गए, तो मेरे चचा क्यों नहीं जन्नत में जाएंगे जब इन्होंने भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है, कह ला इलाहा इल्लल्लाह मेरे कान में कह दे चुपके से, ताकि तेरी नाक भी ना कटे, इज्जत भी बचे। कहने लगा, इख्तरतुन्नार अलल आर, मैं जहन्नम की आग तो बर्दाश्त कर लूंगा लेकिन बिरादरी की तानाजनी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अबू तालिब का भी क्या अकीदा था कि जो नबी की इत्तेबा नहीं करेगा कहां जाएगा, जन्नत में।
है ना, जो नबी की इत्तिबा नहीं करेगा वो कहां जाएगा, जहन्नम में। फिर हनफी नमाज क्यों पढ़ते हो भाई? हनफी नमाज क्या मोहम्मदी नमाज है या दोनों अलहदा अलहदा हैं? एक तो हेडक्वार्टर पर हाथ बांधते हैं, दूसरे सीने पर। अब इनमें से दोनों में से एक सही है ना। हेडक्वार्टर पर हाथ बांधने वाले को हनफी नमाज का कहा जाता है, टाइटल दिया जाता है कि तुम हनफी, तुम्हारी नमाज हनफी, और यहां वाले को कहते हैं तुम मोहम्मदी। तो क्या कहा अबू तालिब ने? मैंने नबी की मुखालफत की है, मुझे पता है अल्लाह का सच्चा नबी है, सारे अदियान में सबसे सच्चा दीन इसी का है, लेकिन बिरादरी की तान तशनी बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसकी मैंने इत्तिबा नहीं की, इसलिए मेरी किस्मत में जहन्नम है। मैंने आग तो बर्दाश्त करने ली है, लेकिन मैं बिरादरी के ताने बर्दाश्त नहीं कर सकता। अमूत अला दीन अब्दुल मुत्तलिब, मैं अपने बाप दादा के दीन पर मरता। अब यह इख्तियार आपके पास है, अबू बकर के ग्रोह में आना चाहते हो या अबू तालिब के? बोलो। अबू बकर सिद्दीक के? नमाज मोहम्मदी पढ़ोगे? रोजा मोहम्मदी रखोगे? हज का तरीका मोहम्मदी होगा? जकात का तरीका मोहम्मदी होगा? निकाह और तलाक का तरीका मोहम्मदी होगा? मईशत और मुआशरत मोहम्मदी होगी? सियासत मोहम्मदी होगी? फिर याद रखो, अगर अल्लाह ने आपने अल्लाह से यह वादा कर लिया है तो अल्लाह के नबी की बात पूरी होकर रहने वाली है। मन अतानी दखल अल जन्ना, जो मेरे पीछे चलेगा वो जन्नत में जाएगा। मन आसानी फकत अबा, और जिसने मेरी नाफरमानी की वो जहन्नम में जाएगा। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।